टोयोटा लैंड क्रूजर है। इसमें गाड़ी में मिसिंग कर रहे थे, गाड़ी का पिकअप का प्रॉब्लम था। गाड़ी चेक किया, प्लग चेक किया, कॉइल चेक किया, सब ठीक था। फिर इसका कंप्रेसर टेस्ट किया तो 7 नंबर जो ये पिस्टन है इसमें कंप्रेसर बहुत कम था, 30 40 30 25 30 आ रहा था। फिर इसका हेड खोला तो देखा कि ये वाल टूटा हुआ है। जब देख सकते हैं वाल टूटा हुआ है, जिसकी वजह से कंप्रेसर लीक हो जा रहा था। इसी वजह से गाड़ी मिसिंग कर रही थी।